दोस्तों नमस्कार। असम राइफल्स की वैकेंसी आ चुकी है 1230 पदों के लिए। 25 तारीख से फॉर्म भराने का स्टार्ट हो चुका है। अगर आप तैयारी करते हैं असम राइफल के लिए, 18 वर्ष से ज़्यादा एज वाले बच्चे, आप तकनीकी ग्रुप के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ग्रुप बी और सी के लिए वहाँ पे आया है 1230 पद। तो आप जल्दी से किसी साइबर कैफ़े में जाए या आप अपने मोबाइल में सरकारी रिजल्ट या सरकारी नौकरी सर्च करें और वहाँ पे जाकर आप वहाँ पे इस साइट पे देख सकते हैं।